बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है नदीम और आप देख रहे हैं इलेक्ट्रो हब। डियर व्यूअर्स, आज की वीडियो सिटीज़न की वॉशिंग मशीन पे बनाई जा रही है। ये आपके सामने सिंगल वॉशिंग मशीन है, सिटीज़न कंपनी है। ये लोकल ब्रांड है पाकिस्तानी, गुजरांवाला का। बहुत ही शानदार प्रोडक्ट है। मैंने खुद इसको फ़िज़िकली देखा है और इसके बारे में व्यूज़ भी जाने हैं। ये एक बहुत ज़बरदस्त प्रोडक्ट है। मटीरियल का चेक करते ही देखते ही पता लग जाता है कि ये कैसी प्रोडक्ट है। ये बास्केट वगैरह ये साथ देते हैं, समले एज ए FOC ये बास्केट देते हैं। और ये डबल लेयर में है, मतलब सिंगल लेयर इसकी नहीं है। जो इसका टब है ये अलग है और इसकी जो बॉडी है वो अलग है, डबल लेयर में होती है, मतलब कि ज़्यादा मज़बूत है। और इसका फूल भी काफ़ी मज़बूत है। वो नीचे वाला प्लास्टिक में है फुल, और A+ कैटेगरी का प्लास्टिक है। बहुत शानदार प्रोडक्ट है। कॉपर वाइंडिंग में है 100%। ये भी आजमूदा चीज़ है। ये इसके मॉडल्स हैं। जो पहला मॉडल आपको दिखा रहा था उसकी प्राइस है 16,000, और ये उससे थोड़ा सा छोटा मॉडल है, इसकी प्राइस है 15,500। और उसके बाद ये आगे उससे थोड़ा सा बड़ा मॉडल लगा हुआ है, उसके साथ टब भी दिया हुआ है ऊपर, मतलब आप कपड़े अंदर से निकाल के ऊपर रख सकते हैं और उनको मतलब कोई अलहदा से वॉश थोड़ा बहुत करना हो तो आप इस पर कर सकते हैं। इसकी डिज़ाइनिंग का भी थोड़ा सा डिफरेंस है, ये साइज़ में उससे थोड़ी सी छोटी है। और प्राइस इसकी है 16,500। डिज़ाइनिंग डिफरेंट होने की वजह से ये ZS 850 इसका मॉडल है, 16,500 इसकी प्राइस है। लेकिन ये हमें कोई ना 13,500 की 14,000 तक की मिल जाती है। जो आपको प्राइस बता रहा हूँ ये होती है MRP, इससे कोई 1,000-1,500 ना लेस मिल जाती होती है। ये भी डबल लेयर में है। ये इसकी टोटल बॉडी वाइट है और ये बास्केट हर प्रोडक्ट के साथ दी गई है। उसके बाद आगे फ्रंट पे ये स्पिनर लगा हुआ है इसका, छोटे साइज़ में, बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। और ये हमें कुछ 14,000 का मिलता है। इसमें भी ये देखें क्वालिटी में अच्छा है। ये स्टील का बना हुआ है, इसका जो अंदर वाला पैंदा है स्टील का बना हुआ है, मतलब मज़बूत ज़्यादा है। प्लास्टिक भी अच्छा होता है लेकिन स्टील भी अगर फ़ाइन क्वालिटी में हो तो स्टील भी एक पायदार चीज़ है। ये देखें इसकी डबल वॉशिंग मशीन। इसमें 2 वे का भी फंक्शन है, 1 वे भी चलेगी और 2 वे भी चलेगी। ये देखें काफ़ी खुली है। देखा है मैंने, इसका जो अंदर वाला इंटीरियर इसका साइज़ है वो काफ़ी खुला है। साथ फ़िल्टर तो तकरीबन हर ही वॉशिंग मशीन में आजकल आ रहा है। और इसकी प्राइस जो है 22,000 रुपये है। इसके साथ स्पिनर दिया हुआ है। इसका मूवेबल जो डोर है छोटा हो जाता है, लेकिन इसके साथ इन्होंने प्लास्टिक का स्पिनर दिया है। डियर व्यूअर्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो काइंडली अभी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करें ताकि नेक्स्ट वीडियो आप तक भी पहुंच सके। हम इलेक्ट्रॉनिक्स की तमाम प्रोडक्ट की वीडियोस इस पे डेली बेसिस पे